क्या आपके वॉशिंग मशीन की ड्रायर में आवाज आ रहा है, साउंड कर रहा है? वॉशिंग मशीन में कई बार सब कुछ ठीक होने के बावजूद भी वॉशिंग मशीन का ड्रायर में जब हम कपड़े को ड्राई करते हैं, सुखाने के लिए डालते हैं, तो वॉशिंग मशीन वाइब्रेट होते हुए हिलकर एक टक्कर मारते हुए जैसे आवाज आता है। तो उसे आप कैसे अपने घर पर खुद से ही ठीक कर सकते हैं? ऐसे आवाज क्यों आता है? तो चलिए हम आपको फॉर एग्जांपल्स अपने वॉशिंग मशीन के पास चलकर दिखाते हैं। तो फिर ये देखिए, हम आपको हमारा वॉशिंग मशीन दिखा रहे हैं फॉर एग्जांपल्स, ताकि आप अपने वॉशिंग मशीन की ड्रायर साउंड प्रॉब्लम को खुद से ठीक कर सकते हैं। तो सब कुछ ठीक होने के बावजूद कई बार ये जो ड्रायर के ड्रम होते हैं उसमें कम कपड़े डालते हैं, तो वो ही कम कपड़े होने की वजह से किसी कोने में जाकर चिपक जाता है, जिसके कारण से जब ये ड्रायर के ड्रम चलते हैं तो वो अनबैलेंस होकर इधर से उधर टकराता है। ऐसे कंडीशन में अगर आप अपने वॉशिंग मशीन के ड्रायर में कम कपड़े डाल रहे हैं तो फिर इस तरीके से जो इसके ड्रायर के कैप होते हैं, स्पिन कैप जिसे बोलते हैं, कि अगर कपड़े कम डाल रहे हैं तो कपड़े को डालने के बाद इस तरीके का स्पिन कैप का यूज़ करेंगे, ताकि वो जो कपड़े हैं उसको अच्छे से ऐसे दबा देंगे तो वो जो कपड़ा है बिल्कुल सेंटर में आ जाएगा, बीचों बीच आ जाएगा। तब ये जो ड्रम है वो घूमेगा तो बिल्कुल बैलेंस बनाकर घूमेगा स्मूथली, जिससे आपके वॉशिंग मशीन की ड्रायर में साउंड नहीं आएंगे। कई बार ऐसा होता है कि इसके नीचे कोई कपड़े जाकर फंस जाता है, जिसकी वजह से भी ये जब घिसता है तो टकराने की आवाज़ आता है। ऐसे में आप इस पार्ट को खोलेंगे, जैसे कि जो एलजी की मशीन है, तो यहाँ से हम इसको खींचकर खोलते हैं, इस तरीके से ये खुल जाता है। उसके बाद अपने हाथों को डालकर इस तरीके से साइड से चेक करिए, ऐसे साइड से चेक करिए। इस ड्रम के नीचे जो शाफ्ट है वहाँ पर कई बार कपड़े जाकर फंस जाता है, जिसकी वजह से भी ऐसे अनबैलेंस वाइब्रेट जैसे प्रॉब्लम्स आते हैं। तो आप उसे चेक कर सकते हैं हाथ डालकर, इसे इस तरीके से इसके नीचे एक रबड़ की सील होता है, उसे भी अपने हाथों से चेक कर सकते हैं, शायद वो फट गया हो, जिसके कारण से भी जो ड्रायर के ड्रम है वो अनबैलेंस होकर आवाज़ करता है। ऐसे में अगर वॉशिंग मशीन के ड्रायर के नीचे के सील अगर फट गया है तो ऐसे कंडीशन में किसी अच्छे टेक्नीशियंस को बुलाकर दिखाना चाहिए, ताकि वॉशिंग मशीन की जो ड्रायर के ड्रम के नीचे जो सील फट गया है उसे वो रिप्लेस कर देगा, चेंज करने की जरूरत पड़ता है। तो ये था एक छोटा सा टिप्स, जो कि वॉशिंग मशीन में सब कुछ ठीक होने के बावजूद आपके वॉशिंग मशीन के ड्रायर के ड्रम जो है आवाज करते हैं, जिसे आप इजीली अपने घर पर ही खुद से चेक करके सही कर सकते हैं। अगर सील फट गया हो उसके, तो उसके लिए किसी टेक्नीशियंस को बुलाकर अपने वॉशिंग मशीन को ठीक करवा सकते हैं। तो ये था एक छोटा सा टिप्स। फिर से मिलते हैं हम कोई नई जानकारी लेकर नई वीडियो में।